हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्स करेंगे Redmi Max 2। ये हमने फ्लिपकार्ट से मंगाया है। चलिए देखते हैं। ये देखिए, आपको इसमें ये बॉक्स मिलता है। सबसे पहले यहाँ आपको मी की ब्रांडिंग मिलती है। 16.4 सेंटीमीटर का इसमें डिस्प्ले है। 5300 mAh की बैटरी, और आपको इसमें ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं। ये इसकी एक खास बात है। बाकी फ़ोन में आजकल आपको सिंगल स्पीकर मिलते हैं, लेकिन इसमें आपको ड्यूअल स्पीकर्स मिलते हैं। और इसके बाद ये कुछ इस तरह निकल जाएगा। यहाँ पे ये हमारे पास 4GB वाला वेरिएंट है। चलिए इसको, जैसे कि सील मैंने ओपन कर ली है। ये रहा आपका फ़ोन। बहुत ही बड़ा फ़ोन है, जैसा कि आप जानते हैं। ये एक मैक्स फ़ोन है। फ़ोन जो है बहुत ही स्लिम है। बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। और चलिए बॉक्स कंटेंट देखते हैं। सबसे पहले आपको ये तो आजकल कोई देखता नहीं है। ये चीज़ आपके काम की है। सिम इजेक्टर टूल है। और आपको इसमें एक चार्जर मिलता है, जो कि एक फास्ट चार्जर है। और एक यूएसबी केबल। ये जो है यूएसबी टाइप सी है। अब हम आते हैं फ़ोन पे। फ़ोन जो है बहुत ही सुंदर है दिखने में। इसमें एंटीना लाइंस जो है इतने अच्छे से ब्लेंड की गई हैं कि ये दिखाई भी नहीं दे रही है। ब्लैक कलर वेरिएंट है इंडिया में ये सिर्फ। चलिए अब इसको स्टार्ट करके देखते हैं। फ़ोन हमारा स्टार्ट हो चुका है। इसमें आपको MIUI 8 मिलता है। चलिए फ़ोन को सेटअप कर लेते हैं। इंडिया, सेटअप हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसमें नीचे में आपको एक वॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है, टाइप यूएसबी टाइप सी। और ऊपर में आपको, जैसे आप जानते हैं, 3.5 mm हेडफोन जैक और IR ब्लास्टर। फिंगरप्रिंट रेडमी में इस बार भी पीछे ही दिया गया है। और ये देखिए हमारा फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। सबसे पहले हम इसके एंड्रॉयड वर्जन देखते हैं। इसमें आपको एंड्रॉयड 7.1.1 मिलता है, नौगट। और आपको 4GB की रैम मिलती है। इसमें अवेलेबल स्टोरेज आपको 54.37 GB मिलती है आउट ऑफ 64 GB। बाकी मैं आपको इसका रिव्यू बाद में देता हूँ। बाकी डिफरेंट फ़ोन्स के साथ मैं इसका कंपैरिजन भी आपको दिखाता रहूँगा। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।